Thank you. So you are on the cover. How does it feel that? It's surreal. I mean, I'm really happy. What is happening right now? I'm मतलब मैं खुद नहीं देख पा रहा हूँ अपने आप को. यू नो आई हैव ऑलवेज सीन अ लॉट ऑफ एक्टर्स, बिगेस्ट ऑफ सुपरस्टार्स ऑन द कवर ऑफ मैगजीन्स, एंड स्पेसिफिकली फिटनेस मैगजीन के कवर पे आना इज़ अ बिग डील, एंड इट्स अ बिग डील फॉर मी ऑल्सो. सो मतलब आई मीन थैंक्स टू मैग्ना ग्रुप, थैंक्स टू नारीरा सर, आई मीन एवरी वन, सबका मतलब आई एम रियली हैप्पी विद एंड द काइंड ऑफ कवर दैट वी हैव राइट नाउ. इट्स अमेजिंग, इट फील्स अमेजिंग. लाइक वाज इट योर ड्रीम टू बी ऑन द कवर? ऑफ कोर्स, ऑफ कोर्स. मतलब आई मीन द वे वी लॉन्च इट ऑल्सो राइट नाउ, इट्स सो कूल, एंड द टाइमिंग. आई मीन जिस तरीके से ये एक इंस्ट्रूमेंटल सॉन्ग बजता है और ये कवर, द ग्रैंड फीलिंग जो एक आती है ना, वो बचपन से ऐसे ही सोच रहा था कि कुछ ग्रैंड फीलिंग आती है यार जब कवर लॉन्च करते हैं, एंड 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 इट्स एक्चुअली ट्रू. एंड आई मीन आई हैव ऑलवेज बीन वांटिंग टू बी ऑन द कवर ऑफ अ मैगजीन, हेल्थ एंड न्यूट्रिशन में मतलब के कवर में आना, इट्स अ बिग डील फॉर मी एंड आई एम रियली हैप्पी. Okay, you are too much into fitness, that's why you're on the cover. Are you a foodie? I am a foodie, yeah. So then how do you maintain those 6 packs? Arre, I am a foodie and I am a vegetarian. So that's the problem with me. I mean in terms of, ये मेरे ट्रेनर का कहना है, उनका कहना है कि वो बिगेस्ट टास्क हो जाता है व्हेन यू आर अ वेजिटेरियन, एंड बट इट टेक्स टाइम, इट टेक्स अ वाइल, बिकॉज द प्रोटीन इनटेक is the toughest thing to find in vegetarian food, that's what they say, but for me it was tough, but I think we managed it quite well, and my trainers Prashant Sawant, Rohan Sawant, they are the best in the business, so they did an amazing job. Maine apni body aise de di thi ye log aapko jo karna hai karo, and I mean it looks wonderful. I'm really happy. Sorry, yes, sir. Earlier the actors and the stars were not really into gymming and physique, yeah, and nutrition and health. Yeah. So what is it that now that it's suddenly become a craze among the actors and stars? I think for me personally, I believe in doing it for a film, for a role. And this was one film in Sonu Ke Titu Ki Sweetie that we required this look for a song in the movie, and that too for a very specific period of time. To wo ek motivation hota hai ek actor ke liye. Also, the kind of roles that we get today, a lot of them require a certain kind of physique, be it the lean physique or be it a bulkier body, you know. So wo ek cheez hai jo ek actors mein these days everybody they want to transform, they want to change their physicality according to the role. So for me it's the role because of which I would love to transform. The trend now is for learning martial arts of various forms. Yeah, yeah. So would you be doing something like that? I used to train in MMA. I've trained a lot actually in MMA. मैं जुहू बीच पे इनफैक्ट जाता था बाद में. मैं पहले अपने शहर में सीखता था एमएमए विद माय ट्रेनर्स, बट जब बॉम्बे आया सो आई यूज़ टू, वो थोड़ा सा राउडी करते हैं ना, तो अपने आप में समोसॉल्ट मारना और बैक फ्लिप मारना बीच पे, जुहू बीच पर थे तो मैं वो सब करता था, एंड बट आई हैड टू स्टॉप बिकॉज आई गॉट इंजर्ड वाइल डूइंग ऑल दोस थिंग्स. मेरी शोल्डर इंजरी एक हो गई थी. But I love doing kickboxing, yaar. I love kickboxing and I love MMA martial arts, mixed martial arts. So, kabhi film hogi to usme main I'll really do something like an action comedy maybe. So, yeah. Yes. Hi, Patrick. Hi. It's perfect to call you handsome and dashing. So, just wanted to know about your favorite style statement. Ye bhi likhwaya tha maine. So, so what was the question again? Sorry. Favorite style statement. Favorite style statement. See, I've always been someone who doesn't like dressing too much.
आई डोंट लाइक इट कि ये भी पहन लिया वो भी पहन लिया और हाँ ये मैं इतना सारा पहन के आ गया. आई बिलीव इन सिंप्लिसिटी. आई बिलीव इन वेयरिंग समथिंग यू आर कंफर्टेबल इन. सो वो चीज़ आई थिंक इट गिव्स यू अ लॉट ऑफ कॉन्फिडेंस व्हेन यू वेयर समथिंग विच यू आर इन योर ओन कम्फर्ट. तो वो मेरा स्टाइल स्टेटमेंट है टू वेयर समथिंग विच इज़ कम्फर्टेबल एंड बी कॉन्फिडेंट इन वॉट यू वेयर. नो आई एम नॉट, नॉट एट ऑल. मैं महंगे से महंगा ब्रांड भी पहनना चाहूँगा और मैं सस्ते से सस्ता बिना ब्रांड की चीज़ भी पहनना चाहूँगा, बस वो अच्छी लगनी चाहिए. यस जी सर. जी सर, उनके साथ काम करने का मौका मेरे को मिल रहा था, वो बहुत बड़ी बात थी. जस्ट पंचनामा वन के बाद ही मौका मिल रहा था एंड आई एम रियली रियली लकी कि मेरे स्टार्टिंग में मेरे को एक लेजेंडरी डायरेक्टर सुभाष जी, उनके साथ काम करने का सीखने का मौका मिला. लव सर के साथ ये चीज़ है कि हम दोनों ने एक फिल्म स्टार्ट की, पंचनामा वन हम दोनों की फर्स्ट फिल्म थी. बट ही समवन हु नोज अ लॉट अबाउट फिल्म मेकिंग, राइटिंग, यू आस्क एक्टिंग, यू आस्क हिम अबाउट एनीथिंग, ही नोज व्हाट ही इज डूइंग. तो एक्चुअली 25 तो बहुत बोल दिया, बड़ा हो गया, शॉर्ट फिल्म से भी बड़ा हो जाएगा. वो 7 मिनट था लेकिन या उसमें प्रिपरेशन बहुत लगी थी. आई थिंक इट्स वन ऑफ द लॉन्गेस्ट मोनोलॉग और डायलॉग इन द इंडस्ट्री राइट नाउ एंड आई एम रियली हैप्पी कि वो चीज़ मेरे को मिली करने के लिए स्टार्टिंग ऑफ माई करियर ओनली. एंड इनफैक्ट उसका एक ये चीज़ थी कि मैंने जब स्क्रिप्ट पढ़ी थी तो मैं बहुत खुश हुआ था कि ओ आई हैव दिस मोनोलॉग एंड आई परफॉर्म एंड आई डू दिस एज एन एक्टर. आई वॉज रियली हैप्पी व्हेन आई डिड दैट एंड वाइल डबिंग आई सॉ द होल थिंग एंड आई वॉज लाइक कि अरे यार मेरे को कोई अगेंस्ट तो नहीं हो जाएगा मेरे में, क्या कर दिया ये. एंड आई रियली वॉट स्केर्ड एंड आई टोल्ड अफसर कि सर ये आई हैड, तब मेरे को मूवी नहीं दिखाई थी, सिर्फ उतना पोर्शन दिखाया था कि ये सर प्लीज़ ये हटा दो मूवी से. So I told him that during my first monologue, Panchnama one, and he told me, "Tu pagal ho gaya." So puri picture dekh, fir samajh aayega ki kya exactly kya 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 cheeze honge. And it's something which has made my image. I mean, you know, monologue matlab mere saath hi attach hota hai. I'm really happy ki wo hata nahi. I think I'm happy with the success of the movie. It's going great. I'm matlab I can't express how happy I am. As I told you earlier, matlab it's huge. Whatever is happening, the kind of response, be it the box office numbers or the critical acclaim, or the there are people who are telling me that saat baar dekhiye picture, chhe baar dekhiye, tum hi bol rahe the, saat baar dekhiye. So matlab aise reaction kab aaye ek film ke saath, you know, wo kaafi time baad aisa ho raha hai. And being a part of such a film is great and I have myself seen people clapping and whistling in theaters, so which is a big thing for an actor to see that jab aapka scene ho raha hai aur log clap kar rahe hain. So I'm really happy with the kind of success that Sonu ke D2 ki sweeties is. What next? Maine zyada film sign kar li ya kar ji. Sonu ke baad actually announcement aayenge. अभी मैं सक्सेस इन्जॉय कर रहा हूँ और हाँ मतलब लेकिन कुछ अनाउंसमेंट्स आएंगे जो जल्दी आने वाले हैं. एज अजय देवगन साइन यू फॉर फिल्म. अरे तेरी सर मैगजीन पढ़ते पढ़ते बात करेंगे. यस राहुल. It's a fourth film with Mustard, right? Yes. So how's your relationship with Arthur? Amazing, yaar. I mean, what's not having a play with her? Sir, सारे undercurrent translate कर देंगे. ये तुम लोग जो नहीं पूछ पाओगे ना. No, sir. No affair. Let's go. Carl, is that what you wanted to ask? That's what you wanted to ask, na? How the relationship was in the first movie and now how it's changed. Have you friends?
Do you hate each other? I don't know. They hate each other. Do you? Do you love each other? So it's a very friendly relationship that we have, and I mean usme matlab bahut time bhi ho gaya hai, kafi time se saath mein film mein bhi kar rahe hain. So I'm it's always a great thing to perform with an actor who's good. Matlab aapke co-actor jab acche performance de rahe hote to aapko bhi aur perform karne ka man karta hai. So in terms of क्वेश्चन में आ गया ना वो ऑफ स्क्रीन भी अच्छी फ्रेंड है और अरे मतलब वो लफ्सर है अरे किसके साथ अकेले लफ्सर है 4 AM फ्रेंड. इनफैक्ट हम लोग का टाइटल अनाउंसमेंट वीडियो हुआ था सोनू के टिटू की स्वीटी का, उसमें ये स्पेसिफिकली बताया गया था कि सर हमारी फिल्म में हीरो हीरोइन तो छोड़ दो, मतलब हमारी पूरी टीम सेम है. मुझे पता है कि ऊपर लाइट वाले जो हमारे साथ काम कर रहे हैं उनके नाम क्या है, वो पहली फिल्म से हमारे साथ है और तब से वो ऊपर से देख रहे हैं हाँ परफॉर्म ठीक कर रहा है. तो यू नो वो सब चीज़ें वो टाइटल अनाउंसमेंट वीडियो में इसीलिए बोली गई थी. तो इट्स अ ग्रेट फीलिंग यार, सबके साथ वही रिलेशन है, ऑफ स्क्रीन ऑन स्क्रीन सब दोस्त हैं अच्छे और वैसे रहेंगे. पता है आपके पीछे ना वो बार बार वो हर बार मैम हर बार हाथ उठाते और आप पूछ लेते हो. देखिए एक पूछ लेते हो जी. नहीं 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 रियल लाइफ में बिल्कुल ऐसा नहीं है. रियल लाइफ में दोस कैरेक्टर्स वर लाइक दैट. दोस कैरेक्टर्स मतलब इफ यू सी रज्जो या गोगो, उनको तो वो तो प्यार करते थे, बिनते आप मोहब्बत करते थे यू नो नेहा से या फिर चीकू से. बट प्रॉब्लम वहां पे निकली कि वो लोग कुछ नेगेटिव कर रहे थे. तो बिकॉज वो नेगेटिव कर रहे थे कुछ चीजें और रिलेशनशिप खराब हो रही थी, सो इसलिए उसका फ्रस्ट्रेशन जो बोले दोनों कैरेक्टर्स वो निकल गया है. अदरवाइज दे आर इनफैक्ट मेरे को जो फीमेल फैन फॉलोइंग है वो पंचनामा से इतनी मिली है, मतलब इट्स अनदर लेवल. जो लड़की तो उसका भी मैं एक बार सोच रहा था कि देन आई रियलाइज कि यार ये इसलिए क्योंकि ये इतने लवेबल कैरेक्टर्स थे, ये अपनी गर्लफ्रेंड के लिए कुछ भी हद तक करने के लिए राजी थे. तो That's what it was. So, मैं कुछ real life में hate भी नहीं करता और मैं बहुत प्यार करता हूँ. अरे सर मैं वो फिर पूछ रहे हमने सुना आप काफी struggle कर चुके हैं, आपने काफी struggle की है life. Well, I'll ask you a question, Sandeep. अच्छा मैं आग मार रहा हूँ. अच्छा वीडियो आगे आगे इफ यू डोंट हैव एनी प्रॉब्लम विद गर्ल्स देन व्हिच काइंड ऑफ गर्ल वुड यू लाइक टू डेट. अशिता व्हिच काइंड ऑफ गर्ल सिंपल स्वीट जो फोकस्ड हो अपने काम में. अरे मैं क्या बोलूँ इसका, जब आप बता दो कोई ऑप्शन आपके दिमाग में. जरूरी नहीं है, इंडस्ट्री में से भी हो सकती है, इंडस्ट्री के बाहर भी हो सकती है, दोनों. नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि जरूरी हो कि मेरे साथ मूवीज की हो कि नहीं की हो, तो वो भी जरूरी नहीं है. लेकिन हाँ मतलब मैं कभी भी रिलेशनशिप में अगर रहूंगा तो आई वुड लव टू बी इन अ रिलेशनशिप वेयर both of us will respect each other in terms of personal life also, in terms of profession also. So, last yeah. question. Yes sir. A lot of youngsters coming from all over India to be stars in Mumbai, but very few like you attain success. So what was your period of struggle, and do you feel that people not from the industry
are really not favorable towards new persons. There's a lot of nepotism in the industry. So what is your comment? I think it's blown out of proportion. With me, I've been मेरे को बहुत warmth मिली industry में. मेरे को शुरू से ही मतलब हर किसी ने बहुत अच्छे से I think पंचनामा वन की एक success भी थी जो काफी translate हुई लोगों के दिमाग में भी. मेरे को इतने calls आए industry से हर चीज को लेकर. Struggle obviously शुरुआत में struggle बहुत था. ढाई साल तीन साल में काफ़ी इंडस्ट्री में आने के लिए स्ट्रगल था. जो होता है आई यूज़ टू एक्चुअली ट्रैवल फ्रॉम न्यू बॉम्बे. मैं न्यू बॉम्बे में रहता था हॉस्टल में. वहाँ से यहाँ आता था लोकल ट्रेन से और ढाई घंटा ट्रैवल करके फिर ऑडिशन देता था फिर वापस जाता था. तो वो रिजेक्शन रोज़ होता था फिर घर जाता था फिर रिजेक्ट होता था. इनफैक्ट मैं कॉलेज में था तो मैं यहाँ पे आया ही इस बहाने से था बॉम्बे मम्मी पापा को बोल के कि इंजीनियरिंग करने के बहाने से बॉम्बे आया. एंड उनके लिए मैं पढ़ाई कर रहा था बट मैं कॉलेज बिल्कुल नहीं जाता था. इनफैक्ट कॉलेज में मेरा वाइवा का एग्ज़ाम में सबसे पहली चीज़ जो मेरे टीचर ने मुझसे पूछी थी उन्होंने पूछा था मेरा नाम बता दो तो वो तुम्हारा एग्ज़ाम है क्लियर हो जाएगा. तो मैं इतना फेमस हो गया था ना आने के लिए कॉलेज में बिकॉज आई वॉज ऑलवेज इंटू कि मेरे को एक्टर बनना है. एंड वो सारी चीज़ें बहुत थी स्ट्रगलिंग डेज पे अपने आप. ऑब्वियसली जब नहीं जानते हो आप लोगों को तो एंट्री के लिए डिफिकल्ट होता है. बट देन इट्स ऑल अबाउट टैलेंट. इट्स ऑल अबाउट हार्ड वर्क. जो मतलब आप देख लीजिए कि जो टैलेंटेड है वो ही ऊपर है अदरवाइज ना. लास्ट क्वेश्चन. यस. हाउ डू यू हैंडल द फीमेल अटेंशन दैट यू गेट एंड डिड यू रियली फाइंड योर रियल लाइफ स्वीटी? एक्चुअली रियल लाइफ टीटू होना चाहिए वैसे. मैं फीमेल अटेंशन कैसे हैंडल करता हूँ. मैं ब्लश करता हूँ. मैं अंदर ही अंदर ही बहुत खुश हो रहा होता हूँ कि हाँ इतना फीमेल अटेंशन मिल रहा है. बहुत खुश हो रहा होता लेकिन छुपाता हूँ कि नहीं भाई खुशी नहीं दिखे सामने. सो दैट हैपेंस विद मी. बट आई एम ऑलवेज हैप्पी. आई एम रियली हैप्पी. आई वांट कि फीमेल अटेंशन मेल अटेंशन दोनों मिले बराबरी का. यस आई एम अ छुपा रुस्तम एक्टर हूँ. दिल चोरी में कर लेते दिल चोरी सब लोग आए तो मेरे साथ लेकिन आएंगे इस पर लेडीज एंड जेंटलमैन. हाँ कोऑर्डिनेशन चाहिए. Thank you.
ये मिला ना हां मिला है देखो स्टार्ट फ्रॉम दिस कैमरा यहां से ये मेरे तो कोई कैमरा पे स्टार्टिंग एक लोग इधर आओ यहां पे कार्तिक जी कार्तिक सेंटर कार्तिक यस बस बस एक ही बस हो गया तीन पत्ते कार्तिक यहाँ पे मैंने बोला इधर कैमरा चालू करना इधर तुमने बोला कार्तिक मैंने बोला रुको तो पकड़ने दो उसको मैंने बोला था सो कार्तिक सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगी कि काफी सोनू के टी टूपी से भी काफी एक्साइटमेंट है लोगों ने काफी सराहा है आई गेस करंटली इफ आई एम रॉन्ग 70 crore तक जी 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 किस तरह की फीलिंग है बहुत ही ज़्यादा अच्छी फीलिंग है मैं बहुत खुश हूँ सोनू के टी टू की स्वीटी की जो सक्सेस हो रही है मतलब शॉर्ट ऑफ वर्ड्स हूँ आई कांट एक्सप्रेस कि हाउ हैप्पी आई एम एंड आई एम जस्ट सेलिब्रेटिंग द सक्सेस एंड आई एम रियली हैप्पी जितना भी अभी चल रहा है 70 crore को क्रॉस कर चुके हैं उससे ज़्यादा एक्सपेक्टेड है अभी बातें बहुत हो रही हैं फिल्म के बारे में एंड लोग तीन तीन चार चार बार देखने जा रहे हैं विच इज़ अ ग्रेट थिंग क्लैप्स कर रहे हैं डायलॉग्स पे मतलब चिल्ला रहे हैं विसिल मार रहे हैं एंड सरियल है सब चीज़ें जी जी मेरे बहुत पंचनामा वन के पहले बहुत ऑडिशन दिए थे आई डोंट इवन रिमेम्बर कि कितने रिजेक्शन थे उसके बाद पंचनामा हुआ था एंड ढाई साल तीन साल स्ट्रगल के बाद जब आपको एक फिल्म मिलती है वो उसकी एक वैल्यू अलग होती है एंड आई मीन मैं बहुत रोया था जब मुझे एक्चुअली कॉन्ट्रैक्ट मिला था फिल्म का क्योंकि मैंने अपने मम्मी पापा को बताया भी नहीं था कि मैं एक्टर बनना चाहता हूँ एंड मैंने उनको फ़ोन करके जब मम्मी को फ़ोन करके पहली बार बताया तो शी स्टार्टेड क्राइंग कि मुझे नहीं बताया था एंड वो इमोशनल हो गई तो मैं भी रोने लगा बोलते बोलते तो वैसी सी मेमोरी है एंड या आई एम हैप्पी मेरी फर्स्ट सैलरी थी 1200 का एक चेक था 1200 रुपए का वो मुझे एक छोटा सा एक ऐड था जिसमें 5-6 लोग थे तो उसमें मैं कुछ ऐसे बस ऐसा कुछ करता हूँ चैनल का नाम लेता हूँ तो वो उसमें मुझे मिला वन बैड हैबिट आई वॉन्ट टू चेंज अबाउट मी मैं वन बैड हैबिट यार बहुत मुश्किल है मेरे बैड हैबिट कम है बहुत बैड हैबिट मैं कई बार मैं बहुत पोलाइट हूँ ये मेरे को ऐसा लगता है कि मैं कुछ एक्स्ट्रा पोलाइट हूँ लोगों के साथ विच आई नीड टू चेंज बिकॉज वो पोलाइटनेस में कई बार लोग वैल्यू नहीं समझते उस चीज़ का विद अच्छा किसकी बायोपिक I would love to do a biopic on Akshay Kumar's life. देश और विदेश की हर तरह की न्यूज को हिंदी में सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल लोकमत न्यूज हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूलें।